الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما محترم علماء کرام بزرگوں نوجوان ساتھیوں اور پردہ نشین ماؤں اور بہنوں یہ محض اللہ تعالیٰ کا فضل و کرم ہے کہ اس نے آج اس کے اپنے اس گھر میں مجھ کو اور آپ کو اکٹھا فرمایا اور دین کے ایک اہم مسئلے سے متعلق کچھ بنیادی باتوں کو جاننے سمجھنے کا موقع عطا فرمایا ہے حضرین گرامی صحیح بخاری و مسلم کی روایت میں یہ واقعہ مذکور ہے کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام ایک بدو کی شکل میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور آ کر انہوں نے ایمان اسلام احسان قیامت ان سب چیزوں سے متعلق مختلف سوالات رکھے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس بدو کے ہر سوال کا جواب دیتے جاتے اور بدو آپ کی ہر بات پر آپ کی تائید کرتا جاتا تصدیق کرتا جاتا کہتا کہ آپ نے سچ کہا آپ کی بات درست ہے صحیح ہے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو اس حدیث کے راوی ہیں وہ کہتے ہیں کہ فعجبنا له یسألہ ویصدقہ ہمیں بڑا تعجب ہوتا تھا کہ یہ آدمی اگر سائل ہے تو اسے معلوم نہیں ہونا چاہیے اور اگر اسے معلوم ہے تو پھر اسے سوال نہیں کرنا چاہیے یہ سوال بھی کر رہا ہے اور پھر واپس یہ کہہ رہا ہے کہ اللہ کے نبی آپ کا جواب صحیح بھی ہے اس کا مطلب اسے پہلے سے پتا ہے کہتے ہیں حضرت عمر بن خطاب کہ جب وہ بدو واپس چلا گیا تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خبر دی بتایا کہ انہو جبرائیل اتاکم یعلمکم دینکم وہ حضرت جبرائیل علیہ السلام تھے جو ایک بدو ایک سائل کی شکل میں آ کر سوالات کر رہے تھے تاکہ ان کے سوالات کے جوابات سے تمہیں دین سیکھنے کا موقع مل جائے وہ سوال کر رہے تھے تاکہ میں جواب دوں اور ان کے سوال اور میرے جواب سے تمہیں دین سیکھنے کا موقع مل جائے اس حدیث میں تین سوال کے چار سوال جو کیے اور اگر کہیں تو قیامت کے دو سوال تو پانچ سوال حضرت جبرائیل نے جو کیے ان میں سے ایک سوال یہ تھا کہ مل ایمان اللہ کے نبی ایمان کیا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا جواب دیتے ہوئے فرمایا ان تؤمن باللہ وملائکته وکتبه ورسله والیوم الآخر والقدر خیره وشره ایمان نام ہے اس بات کا کہ ان چھ باتوں پر تم ایمان لاؤ چھ باتیں اللہ کے نبی نے گنائی اللہ پر ایمان لاؤ اس کے فرشتوں پر ایمان لاؤ اس کی کتابوں پر ایمان لاؤ اس کے رسولوں پر ایمان لاؤ آخرت کے دن پر ایمان لاؤ اور تقدیر اچھی اور بری ہوتی اس بات پہ ایمان لاؤ ان میں سے ورسولی رسولوں پر ایمان لاؤ جو مسئلہ ہے یہ مسئلہ آج کے ہمارے اپنے عنوان کی سب سے پہلی اور اہم بنیاد ہے آپ یہ بات یاد رکھیں یہ جو ایمان کے چھ ارکان ہیں یہ ایمان کی جو چھ باتیں ہیں نا اگر کوئی بندہ ان میں سے پانچ کو مان لے کسی ایک کو نہ مانے وہ مسلمان نہیں کوئی بھی بات
वो कहता है भाई मैं सबको मानता हूँ, अल्लाह को मानता हूँ, किताबों को मानता हूँ, रसूलों को मानता हूँ, आखिरत को मानता हूँ, तकदीर को मानता हूँ, लेकिन फरिश्तों की बात मेरी समझ में नहीं आती, मैं नहीं मानता, मुसलमान नहीं। तौहीद है यानी अल्लाह पे पूरा ईमान है, लेकिन फरिश्तों का इनकार कर रहे हो, मुसलमान नहीं इस्लामी शरीयत की नजर में। पहली बात आप ये समझे कि ईमान के ये जो छह रुकन है, छह जो बातें हैं, छह की छह बातों पे जो बंदा ईमान लाता है वही असल में ईमान वाला होता है, ईमान उसका असल में मोतबर होता है। ये पहला मसला है। दूसरा मसला जो आपको उसको समझना चाहिए वो ये कि हम जब अल्लाह पर ईमान लाते हैं तो अल्लाह पर ईमान उसकी तफसीलात आई, किताबों पर ईमान उसकी तफसीलात आई, फरिश्तों पर ईमान उसकी तफसीलात आई, रसूलों पर ईमान उनकी तफसीलात आई, आखिरत पर ईमान उसकी तफसीलात आई, तकदीर पर ईमान उसकी तफसीलात आई। अगर कोई आदमी मुजमल बात को मानता है, मिसाल के तौर पर एक आदमी कहता है भाई मैं आखिरत पे ईमान रखता हूं, लेकिन वो उसकी तफसीलात जो कुरान और सुन्नत में साबित शुदा है उन पर अगर ईमान नहीं लाता वो भी मुसलमान नहीं रह जाता है। ये आपको समझना चाहिए, बुनियादी मसला है। जैसे मिसाल के तौर पर एक आदमी ये कहता है कि भाई मैं आखिरत पे ईमान रखता हूं लेकिन अजाब कब्र पर मेरा ईमान नहीं, मैं कब्र पे ईमान, कब्र के अंदर अजाब होता है या नेमतें मिलती है मैं नहीं मानता। कुरान में अहादीस में सराहत के साथ मसला आया है इनका इनकार कुफर है इस्लाम की नजर में। ऐसे ही रसूलों पर जो ईमान है उसमें जो तफसीलात आती है कई बातें आती है, और उन कई बातों में से एक बात ये भी है कि बंदा इस बात पर ईमान लाए कि प्यारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने नबूवत के सिलसिले की आखिरी कड़ी, नबूवत का जो सिलसिला हजरत आदम से शुरू किया था उसका आखिरी हिस्सा, आखिरी शक्ल के तौर पर अल्लाह ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भेज दिया, नबूवत और रिसालत का सिलसिला आप पे खत्म कर दिया गया, नबूवत भी खत्म कर दी गई, रिसालत भी खत्म कर दी गई, अल्लाह के नबी आखिरी नबी है, आखिरी रसूल है, इस बात पर आदमी को ईमान लाना चाहिए। इसका मतलब यह हुआ, देखो भाइयों यहां एक नाजुक सी बात मैं आपके सामने रखता हूं, अभी से उसको समझते हुए आगे बढ़े। हमारे पास ये ईमान और अकीदे का मसला इस कदर वाजे है कि उस अल्लाह के नबी के बाद अगर कोई आदमी नबूवत का दावा करता है, कोई भी आदमी किसी भी हैसियत से, वो कहता नहीं नबी के बराबर का नहीं, नबी की शरीयत में ही मैं नबी हूं, जैसे अंबिया बनी इसराइल होते थे, हजरत मूसा, हजरत ईसा, अंबिया बनी इसराइल के बड़े अंबिया हैं, उन्हीं की शरीयत को दोबारा जिंदा करने, लोगों को शरीयत की तरफ दावत देने के लिए अल्लाह ने बनी इसराइल में कई अंबिया भेजे, हजरत ज़करिया, हजरत यहया वगैरह उसी सिलसिले की कड़ी। कोई अल्लाह के नबी के बाद ये कहता है कि नबी अलैहिस्सलाम के बाद नबी जैसा तो नहीं, लेकिन नबी की शरीयत ही को लोगों में आम करने के लिए, फैलाने के लिए एक नबी आएगा, वो उसी नबी के ताबे रहेगा, तब भी वो आदमी मुसलमान नहीं है कुफर है इस्लामी शरीयत की नजर में। खातमुन नबीयीन का मसला सीधे सीधे ये है कि नबूवत जिसे कहते हैं जो अल्लाह ताला की तरफ से इंतखाब है बंदों की रहनुमाई के लिए, ये सिलसिला खत्म हो गया, ये मसला खत्म हो गया, इसमें कोई जो है रद्द और बदल की कोई गुंजाइश बाकी नहीं। इसीलिए एक मुसलमान की हैसियत से आपको और मुझको ये बात अच्छी तरह से याद रखनी चाहिए कि कल कला कोई भी आदमी कहीं भी नबूवत के किसी भी हिस्से का दावेदार बनकर खड़ा होना तो आपको मुझको ये देखने की जरूरत नहीं वो कौन है, कैसा आदमी है, नेक है कि बुरा है, जो कह रहा है उसके लिए क्या हवाला दे रहा है, क्या दलील दे रहा है, क्या सबूत पेश कर रहा है, उसके पास क्या, इन सब की कोई गुंजाइश ही नहीं है, बात खत्म है वहां पर। अल्लाह ताला ने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नबूवत के सिलसिले को खत्म कर दिया तो मामला खत्म हो गया। अब इसके बाद गौर फिक्र की, इम्कान की, या उसके पास क्या है देखने की, इसकी कोई गुंजाइश नहीं। दो लोग आप कहिए, धड़ल्ले से कहिए, जो आदमी ये कहे कि नबी के बाद कोई नबी या नबूवत के किसी हिस्से का दावेदार बनकर खड़ा हो सकता है वो मुसलमान नहीं इस्लामी शरीयत की नजर में, दो टोकर वाजे बात है। इस्लाम में इसमें किसी किस्म का इमाम नहीं रखा गया, छुपा के मसला नहीं रखा गया। इस कदर वाजे मसला यह है कि मैं अगर आज सिर्फ इस बात के
दलाइल देना शुरू करो कि क्या अल्लाह के नबी पर नबूवत के सिलसिले का खातिमा किया गया है। बिना मुबालगा कह रहा हूं, दसियों दलाइल है, आपकी सारी गुफ्तगू सिर्फ उसी पे जारी रह सकती है। मैंने जो आयत करीमा आपके सामने पढ़ी, उस आयत में अल्लाह ताला ने फरमाया कि मा काना मुहम्मदुन अबा अहद मिन रिजालिकुम वलाकिन रसूलुल्लाह व खातमुन नबियीन। अल्लाह ताला ने नबी अलैहिस्सलाम को खातमुन नबियीन कहा कि नबियों के सिलसिले का खातिमा आप पर कर दिया गया है। ये अल्लाह तबारक व तआला ने इस आयत में साफ तौर पर बयान कर दी। अल्लाह ने कहा अल्लाह के नबी का मुकाम, मोहम्मद का जो मुकाम है वो अल्लाह के रसूल है, वो खातमुन नबियीन और नबियों के सिलसिले का खातिमा है। और कुछ लोगों ने क्या किया पता है आपको, कहा अल्लाह के नबी आखिरी नबी है लेकिन आखिरी रसूल नहीं। कहा अल्लाह के नबी आखिरी नबी है, कुरान में खातमुन नबियीन कहा ना अल्लाह ने, रसूल नहीं कहा अल्लाह ताला ने, आखिरी रसूल है नहीं कहा, आखिरी नबी है कहा। देखो यहीं से असल में शुरू होती है गुमराही। लोग ये बात याद रखिए, जब आप मैंने कही ना किसी भी अंदाज से वो जरा बराबर गुंजाइश पैदा करने की बात करे, आपको देखने की जरूरत नहीं दलील क्या, हवाला क्या, सूरत क्या, मसला मुत्तफ़िक़ अलैह, इजमा है, पूरी उम्मत का इस पर इत्तेफाक है, मसलकों के इख्तिलाफ के बावजूद सब मुत्तफ़िक़ हैं इस मसले पर कि नबी अलैहिस्सलाम के बाद कोई नबी नहीं, कोई रसूल नहीं। याद रखिए अल्लाह ने यह खातमुन नबियीन का, अहले इल्म ने कहा नबी का खातमुन नबियीन होना खातमुन मुरसलीन होने की भी दलील। वो कैसे कहा, नबी रसूल जो होता है वो नबी से आला दर्जे वाला होता है, रसूल जो होता है वो नबी से आला दर्जे वाला होता है। जब नबूवत को अल्लाह ताला ने खत्म कर दिया तो बदल गया और रिसालत का सिलसिला भी खत्म हो गया। क्यों? इसलिए कि रसूल नबी प्लस होता है, नबी के साथ मजीद कुछ खसूसियतों का हामिल होता है। जब अल्लाह ने यह कह दिया नबूवत का सिलसिला खत्म हो गया तो रिसालत का भी खत्म हो गया। हाँ, अगर किसी के पास इसका हो सकता तो यह हो सकता खातमुल मुरसलीन कहा गया तो रसूल को खत्म हो गए, अल्बत्ता नबी आ सकते जैसे अंबिया बनी इसराइल आते थे, यह शुमार हो सकता है। लेकिन कहा नहीं, खातमुल नबियीन कहा, यह बताने के लिए कि अब नबूवत वाली कोई बात अल्लाह ताला ने किसी इंसान के हाथ में बाकी नहीं रखी कि वह दावेदार बनकर खड़ा हो। अल्लाह तबारक व तआला ने इस सिलसिले का खातिमा करने के बाद अब यहां देखो एक मसला, एक बड़ा अहम मसला। वो मसला क्या है, नबूवत नबी के दो काम होते ना बुनियादी तौर पर, एक तो आसमान से अल्लाह ताला के पैगाम को लेना, बंदों तक पहुंचाना होता है, और दूसरा बंदों के अंदर उस पैगाम को आम करना, उनकी गलतियों पर रोकना, उनकी अच्छाइयों की तरबीत देना, तबलीग का काम होता है, तालीम का काम होता है, तरबियत का काम होता है, तज़किए का काम होता है। अल्लाह ने प्यारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जब नबूवत के सिलसिले का खातिमा कर दिया तो अल्लाह ताला ने ये जो दूसरा हिस्सा लोगों की इस्लाह का, तरबियत का, तालीम का, तबलीग का, उनके अपनी इस्लाह का, इस काम के लिए अल्लाह ताला ने उम्मत के उलमा को कहा कि उलमा वरसतुल अंबिया, उलमा अंबिया के वारिस वो ये काम किया करेंगे। तो अल्लाह ताला ने नबूवत का सिलसिला खत्म करके एक तो आसमान से जो अंबिया के पास पैगाम आने का मामला था उसे खत्म कर दिया, और दूसरी तरफ मौजूद शरीयत को आम करने, फैलाने, लोगों को समझाने के काम के लिए भी अल्लाह ने नबूवत के सिलसिले का खातिमा कर दिया। उम्मत के उलमा को अल्लाह ताला ने उसका जिम्मेदार बना दिया। अब इसलिए किसी भी मकसद से कोई कहे कि भाई ऐसे नबी है जिन पे वही तो नहीं आती, लेकिन अल्लाह ताला ने उम्मत की इस्लाह के लिए, उम्मत के सुधार के लिए एक नबी को उठा खड़ाने का फैसला किया, गलत है। इस्लामी शरीयत की नजर में इस दर्जे में भी कोई नबूवत का आमिल नहीं बन सकता। मुख्तसर यूं समझिए कि अल्लाह ताला ने इस आयत में साफ कर दिया कि नबूवत का सिलसिला नबी अलैहिस्सलाम पे खत्म कर दिया गया। ये कुरान मजीद की आयत है, और अगर हम और आप अहादीस रसूल की तरफ आगे बढ़ना चाहें, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुतअद्दिद और मुख्तलिफ अहादीस, कई हदीसें हैं और अलग अलग सियाक में आई हदीसें जिनमें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी नबूवत के खातिमे का तज़किरा किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इन्नमा मसली व मसलुल अंबिया, मैं और उससे पहले वाले जो अंबिया आते थे ना, अंबिया के आने जाने का जो सिलसिला लगा हुआ था, इसकी मिसाल ऐसी है जैसे किसी ने घर बनाया, बहुत शानदार घर बनाए, और घर बनाने
खाली छोड़ दी, एक ईंट की जगह खाली छोड़ दी, सारी इमारत मुकम्मल है लेकिन एक ईंट बाकी रह गई है। अब जो भी आता है इमारत को देखता है, खुश होता है, कहता है बड़ी शानदार तुमने इमारत बनाई है, लेकिन क्या ही अच्छा होता कि ये जो एक ईंट की जगह है ना, इसे भी भरपूर कर देते, इसे भी भर देते, तो फिर इमारत एकदम कंप्लीट हो जाती, मुकम्मल हो जाती। अल्लाह के नबी ने कहा वाला कुंतुल लबीना, वो ईंट मैं ही हूं, मैं ही वो ईंट हूं। यानी अल्लाह ताला ने अंबिया के सिलसिला जो चलाया था, उस सिलसिले का खातिमा अल्लाह ताला ने कुछ मिला के कर दिया, नबूवत के सिलसिले की आखिरी ईंट में हो, जिस तरह किसी इमारत की तामीर की आखिरी ईंट रख दी जाए तो फिर अब उस इमारत में किसी तामीर की तरक्की की जरूरत नहीं रहती। ऐसे ही अल्लाह ताला ने मेरे जरिए नबूवत के सिलसिले को मुकम्मल कर दिया है। नबी अलैहिस्सलाम ने खुद ये बात बयान फरमाई। अब आप बताएं अल्लाह के नबी इतनी वाज़ह बात, इसके बाद भी जो आदमी कहे हो सकता है, देखना चाहिए, सुनना चाहिए, मालूम करना चाहिए, पता नहीं वो क्या कहना चाहता है, कोई गुंजाइश नहीं अल्लाह के बंदों। जो आदमी अल्लाह के नबी को खातिमुन नबीयीन खातिमुन मुरसलीन ना माने, वो आदमी दायरे इस्लाम में बाकी नहीं रह जाता। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुतअद्दिद अहादीस, एक और हदीस आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आपके सामने सुनाता हूँ। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अली इब्न अबी तालिब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को मुखातब करते हुए फरमाया कि अली अंत मिन्नी बिमंज़िलति हारून बिन मूसा। अल्लाह के नबी ने कहा कि अली तुम्हारा मेरा ताल्लुक कैसा है मालूम है, जैसे हारून का मूसा से ताल्लुक था वैसा तुम्हारा मुझसे ताल्लुक है। इल्ला अन्नहु ला नबिय्य बादी, बस फर्क यह है कि मूसा के साथ हारून भी नबी थे लेकिन मेरे बाद कोई नबी नहीं, इसलिए तुम्हें अल्लाह ताला नबूवत का दर्जा नहीं दिया, वरना तुम्हारा मेरा जो रिश्ता, तुम्हारा मेरा ताल्लुक वही है जो ताल्लुक हजरत हारून का हजरत मूसा से था, वो भी भाई थे, करीबी थे, साथी थे, मुआविन थे, मददगार थे और नबी थे, और आप भी अल्लाह के नबी के साथी हैं, भाई हैं, मुआविन हैं, मददगार हैं, लेकिन नबी नहीं है। हजरत अली इब्न अबी तालिब के बारे में अल्लाह के नबी ने कहा कि ला नबी बादी, मसला यह है कि मेरे पास कोई नबी नहीं, मेरे पास कोई नबी नहीं है। जब अल्लाह के नबी ने यह बात कह दी, मामला अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने साफ कर दिया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद नबूवत का कोई मामला बाकी नहीं रह गया है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सही मुस्लिम की एक और रिवायत में अपने कुछ नाम बताए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अपने नाम बताए अल्लाह ताला ने मुझे क्या क्या नाम दिए, उनमें से एक नाम आपने फरमाया अनल आकिब, मैं आकिब हूं, और आकिब के माने होते पीछे आने वाला, अखीर में आने वाला। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद एक दूसरी रिवायत में अल्फाज आए कि लैस बादहु अहद, अनल आकिब, मैं वो आखिरी में आने वाला हूं जिसके बाद कोई नहीं है, और एक और रिवायत में जिसके बाद कोई नबी नहीं आने वाला। अल्लाह के नबी ने कहा मेरा नाम आकिब है, और आकिब कहने का मतलब यह कि नबूवत में मैं आखिरी हूं, मेरे बाद कोई और नबी आने वाला नहीं है। अल्लाह के नबी ने अपना एक और नाम बताया अनल हाशिर, मेरा नाम हाशिर भी है, और हाशिर के माने वो कि जिसके बाद लोगों का सिर्फ हश्र होगा, लोग सिर्फ इकट्ठा किए जाएंगे, अब मेरे बाद कोई नबी नहीं आएगा, अब इसके बाद सिर्फ फैसले अल्लाह ताला की तरफ से होंगे, मेरे बाद कोई नबी आने वाला नहीं। बाज़ ने अनल हाशिर की तशरीह में भी कहा कि यहां भी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया है कि नबूवत का सिलसिला प्यारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे खत्म कर दिया गया। भाइयों ये कुरान का अकीदा है, ये नबी अलैहिस्सलाम के अहादीस और सुन्नत का अकीदा है, और यही अकीदा सहाबे किराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन का, सहाबे किराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन का अकीदा यही है। जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इंतकाल हुआ, अरब की दुनिया में तीन बड़े फितने एक साथ खड़े हुए, कुछ लोग मुर्तद हो गए, दीन से फिर कर वापस अपने आबा व अजदाद के दीन की तरफ चले गए, कुछ लोगों ने ज़कात देने से मना किया, और कुछ लोग मुद्दईया ने नबूवत खड़े हुए, झूठे नबूवत के दावेदार बनकर खड़े हुए। अब यहां एक जुमला कहूं, नबूवत का दावेदार झूठा ही होता है, आमतौर पर अहले इल्म की ज़बानी आप सुनते हैं नबूवत के झूठे दावेदार खड़े हुए, तो क्या कोई सच्चा दावेदार भी हो सकता नहीं। कहने का मतलब यह है कि नबूवत का दावेदार झूठा ही होता है, और अल्लाह के नबी की जिंदगी के फौरी बाद यह फितना खड़ा हुआ, अल्लाह के नबी
खड़े हुए, हत्ता कि मर्द मर्द एक औरत भी खड़ी होगी नबूवत के दावेदार। हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला ने क्या किया आपको मालूम है? ये नहीं कहा कि हो सकता है भाई इनको कुछ नबूवत का हिस्सा मिला, कहा नहीं। हजरत अबू बकर रजी अल्लाह तआला ने जंगियों के खिलाफ उनके खिलाफ बाकायदा जंग लड़ी और उनके साथ बाकायदा वैसे लड़ाई लड़ी जैसे कुफार और मुशरिकीन के साथ लड़ा जाता है। ये सहाबा का ईमान और अकीदा है कि नबी अलैहिस्सलाम के बाद वो कौन है ये देखा नहीं जाएगा, लेकिन ये बात तय है कि नबी के बाद कोई नबूवत का सिलसिला आने वाला नहीं। आपको पता है प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सहाबियात में से एक सहाबिया ऐसी थी कि सहाबा जुमा के दिन नमाज पढ़कर आते तो उनके घर पे आते आकर वो बहुत सारी चीजें बना के रखती थी, शोरबा या यूं कहिए आज के जमाने में अगर आप कहना चाहे सूप जिसे कहते हैं ना, सूप जैसी कुछ चीजें बना के रखती थी। सहाबा उनके घर में आते खाते फिर जाया करते थे। अल्लाह के नबी का इंतकाल हो गया, वो बिल बिला के रोने लगी, बिलक बिलक के रोने लगी, बहुत ज्यादा रोने लगी। सहाबा ने उनसे कहा कि खातून इतना रोती क्यों, इतना क्यों रोती हो? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो अल्लाह ताला के पास गए, इसमें इतने ज्यादा रोने की क्या जरूरत है? मेरे भाई ईमान और अकीदा देखो, सहाबा वाला अकीदा कैसा होता है। उन्होंने कहा मैं इसलिए नहीं रो रही हूं कि अल्लाह के नबी इंतकाल कर गए और हमसे जुदा हो गए, ये गम की बात है लेकिन इतनी बड़ी नहीं। मैं रो इसलिए रही हूं कि आपकी वफात के साथ ही आसमान से वही का जो रिश्ता जमीन से जुड़ा हुआ था ना, वो रिश्ता खत्म हो गया। यह सहाबियात का अकीदा, यह सहाबियात का अकीदा, वहां के मर्द वहां के औरत सब का अकीदा है, और यही अकीदा हम मुसलमानों का होना चाहिए। और आप ये बात याद रखें, तारीख इस्लाम में जब कभी कोई नबूवत का झूठा दावेदार खड़ा हुआ ना, पूरी उम्मत ने बिल इत्तेफाक उसे काफिर माना, गैर मुस्लिम माना, उसे मुसलमानों का फिरका नहीं करना, उसे गैर मुस्लिम ही शुमार किया है। आपको मालूम है इस मामले में सबसे ज्यादा शोहरत हासिल हुई, अल्लाह के नबी ने तो पेशगोई की थी कि मेरे बाद 30 नबूवत के झूठे दावेदार खड़े होंगे। शरीह ने हदीस ने लिखा अल्लाह के नबी ने ये 30 का नंबर जो बताया या तो कसरत के लिए बताया, बहुत ज्यादा होंगे इसलिए कि हकीकत में नबूवत के दावेदार कई खड़े हुए, या अल्लाह के नबी ने कहा बड़े बड़े जिनकी शोहरत होगी वो 30 होंगे, वरना छोटे मोटे ऐसे ही दावेदार तो बहुत खड़े होंगे। आपको मालूम है अगर मैं कहूं तो आप ताज्जुब ना करें, इस वक्त दुनिया के अंदर बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो अपने आप को नबी होने का दावा करते हैं और यूट्यूब पर उनकी अपनी मजलिसें लगती। मैंने तो एक ऐसा भी यूट्यूब में एक प्रोग्राम ऐसा भी देखा, 3 नबूवत के दावेदार आपस में एक साथ बैठे हैं, आपस में मुनाजरा कर रहे हैं, तू सच्चा नबी है मैं सच्चा नबी, और सब झूठे, सब झूठे, ये नबूवत के दावेदार है, तमाशा बना के रखा हुआ इन लोगों ने। याद रखो भाइयों, तारीख इस्लाम का ये मसला है कि उम्मत ने सारे नबूवत के दावेदारों को झूठा करार दिया और क्या झूठे। पाकिस्तान का एक बड़ा मशहूर वाकिया, बड़ा मशहूर वाकिया, एक आदमी नबूवत का दावेदार था, कहता था मैं मोहम्मद हूं, मोहम्मद मैं मोहम्मद हूं, कहता था मैं मोहम्मद हूं, नबूवत का दावेदार। लोगों में जब बात फैली, कोर्ट ने पकड़कर उसे जो है अंदर किया, कोर्ट पुलिस ने पकड़ के कोर्ट में उसे पेश किया, शरिया कोर्ट में जब उसे पेश किया गया तो क्या कहने लगा, देखो लोगों समझो मैं ये बातें जो बता रहा हूं क्यों बता रहा हूं, आप समझे कि ये फितने आपके अखलाकों आज भी जिंदा है। हो सकता है आज शकील बिन हनीफ का कोई वाकई आपके सामने आ गया, आपको लगा हो कि ये क्या हो गया, नहीं ये सब चल रहा है आपके अखलाक, शुक्र अल्लाह का कि आपको मालूम नहीं था और मालूम नहीं है, वरना ये फितने तो अभी भी चल रहे हैं। कोर्ट में पेश किया गया, लोगों को बेवकूफ बनाता था मैं मोहम्मद हूं मोहम्मद हूं कहकर, अब जब कोर्ट कानून की बात आई गिरफ्त आई तो जज के सामने गिड़गिड़ा कर क्या कहने लगा मालूम है, कहने लगा कि असल में मैं नबी के तो मोहम्मद, नबी मोहम्मद के तौर पे अपने आप को मोहम्मद नहीं कह रहा था, वो मदीना के अंदर जब किसी आदमी का नाम ना मालूम हो तो उसे पुकार के बुलाने का तरीका ये कहते हैं मोहम्मद या मोहम्मद आल, मोहम्मद आल कहते, तो मैं उस माने में अपने आप को मोहम्मद कहता था। यही होता है लोगों को बेवकूफ बनाने भोले भाले लोग। शकील बिन हनीफ की आपने बात देखी ना, जैसे लोग जो आते हैं वो कौन लोग होते मालूम, बेचारे भोले भाले मजदूर पेशा लोग, कोई ऑटो ड्राइवर होगा, कोई आदमी जो है मैकेनिक की किस्म का होगा, या कोई आदमी ऐसा होगा छोटा मोटा कारोबारी जो गली गली घूर गए तो बस्ती बस्ती घूम फिर कर कारोबार करता होगा। ऐसे लोग जो बेचारे दीन के बारे में
लेकिन डी के लिए जज्बा उनके अंदर होता है, ऐसे ही भोले भाले लोगों को लाते और कुछ ऐसी ही पट्टी पढ़ाते और पढ़ाकर बेवकूफ बनाते। कैसे बनाते हैं पता है आपको, एक दो मिसालें आपके सामने दे देता हूं। इसलिए कि यही से असल में फितना शुरू होता है। जिस आदमी को पता हो कि नबी के बाद कोई नबी नहीं, उसका मामला खत्म हो गया। अब ला नबी या बादी अल्लाह के नबी ने कहा, मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी ने कहा मेरा नाम ला है, और अल्लाह के नबी ने कहा ला नबी यो बादी, ला जो है वो मेरे बाद नबी होगा। ला हौला वला कुव्वत इल्ला बिल्लाह। बेवकूफ बनाते हैं लोगों को, लोगों के भोलेपन का मजाक उड़ाते हैं, लोगों की ला इल्मी कम इल्मी दीन से नावाकिफियत का गलत फायदा उठाते हैं। ला नबी यो बादी। एक और झूठा रावी था, पुराने जमाने की बात करो, मोहम्मद बिन सईद मसलूक कहते थे, सिद्दीक बेदीन के तौर पर उसे सूली देकर मार दिया गया हुकूमत की तरफ से उस दौर में, तारीख इस्लाम। इसका मसला क्या था, वो क्या कहता था मालूम, ला नबी वाली वाली हदीस रिवायत करता था, हदीस रिवायत करने वालों में से था, झूठा था। हदीस रिवायत करता, यही हदीस कहता था ला नबी वाली, लेकिन कहता इल्ला अय्याशा अल्लाह, ये अल्फाज अपनी तरफ से बढ़ा दिए उसने, कहा मेरे बाद कोई नबी नहीं है, इल्ला ही क्या अगर अल्लाह ताला चाहे तो, सिर्फ लफ्ज बढ़ा दिया इल्ला अय्याशा अल्लाह, अगर अल्लाह चाहे तो कोई चीज बईद नहीं है। ये कोई इजाफा उसने किया, ये जो है असल में लोगों के फितने, लोगों के आजमाइश के लिए किया। हाजिरे गिरामी, मैं कहना यह चाहता हूं कि कोई आदमी अगर नबी अलैहिस्सलाम के बाद किसी भी दर्जे में किसी भी अंदाज में अपने नबी होने का दावा करे या नबूवत का दावा करे, और कभी कभार ऐसा होता है आदमी दावा नहीं करता, अपना एक खास हल्का बना के छोड़ता है, वो हल्के वाले उसके हाथ में नबूवत के दावेदार होते। ये भी आप समझे, फितना ऐसे भी आता है, लोग कहते नहीं उन्होंने तो कभी अपने आप को नबी नहीं कहा, अल्लाह के बंदे वो ना कहे कोई और भी कहे तब भी वो कुफ्र ही है। आपको मालूम है मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियानी ने नबूवत का ऐलान कैसे किया था? उसने काफी लंबी प्लानिंग की, और लंबी प्लानिंग की तो पहले मरहले में नबूवत का ऐलान उसने नहीं किया, अपनी जबान से नहीं कहा, उसने जो है सबसे पहले यह दावा किया, कहा मुझे तो लगता है कि आप नबी ही है, नबी के अलावा कुछ नहीं है। लोग परेशान हो गए, जो उसके मुरीद थे मोतकिदीन थे उसके चाहने वाले थे फैन थे भालों से परेशान हो गए, परेशान हो गए, कुछ जवाब नहीं दिया, घर में दाखिल हो गया, कोई जवाब दाखिल नहीं, जवाब नहीं दिया, दाखिल हो गया। अगला जुमा जब आया तो बात यह आई कि इसलिए आपके बारे में कहा गया, आप क्या कहते हैं अपने बारे में, आपके बारे में तो आपका मुरीद कहता है आप नबी हैं, तो उसने क्या किया बताया आपको, ये नहीं कहा मैं अल्लाह का नबी हूं, कुरान की आयत पढ़ी ला तरफौ अस्वातकुम फौक सौत नबी वला तजहरू लहू बिल कौल, कहा तुम्हारी आवाज ना तुम अपनी आवाज से नबी की आवाज से ऊंची ना करो। वो आयत थी जो अल्लाह के नबी के बारे में नाजिल हुई थी, वो पढ़ने लगा ताकि लोग ये समझ जाए कि मैं अल्लाह तबारक व तआला का नबी हूं, ला हौला वला कुव्वत इल्ला बिल्लाह। भाइयों, चाहे कोई भी नबूवत का दावा करे वो आदमी झूठा है, इसमें कोई दो राय नहीं। इसीलिए आप देखें मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियानी और कादियानी जो भी हैं, उनके काफिर होने पे पूरी मिल्लत का, मिल्लत इस्लामिया का बिल इत्तिफाक बिल इजमा ये फैसला सन 1394 हिजरी में, और आज से अगर आप कहें तो तकरीबन यूं समझिए पूरे 50 साल पहले, हिजरी तारीख के हिसाब से 50 साल पहले मक्का मुकर्रमा में रामिंदे आलमी के आलम इस्लामी के इजलास में पूरी दुनिया के नुमाइंदा मुसलमानों के उलमा ने बिल इत्तिफाक बइत्तिफाक में आ रहा यह फैसला किया कि कादियानी मुसलमान नहीं, कादियानी मुसलमान नहीं है, और वो जो बात कर रहे वो इस्लाम नहीं है। वजह क्या, जो नबूवत का दावेदार हो जाए वो मुसलमान ही नहीं रहता, बात खत्म है। इसमें कोई लगी लंबी नहीं, कोई ऐसी वैसी बात नहीं। हाजिर गिरामी, ये मुख्तसर सी कुछ बातें मैंने आपके सामने खत्म नबूवत के हवाले से, लेकिन मैं आपको एक बात बताना चाहता हूं, बहुत सारे मुद्दईयान नबूवत बराह रास्त नबी होने का दावा नहीं करते, किसी और रास्ते से आते, और आमतौर पर दो रास्तों से ज्यादा आते, एक हजरत ईसा होने का दावा और दूसरा महदी मौऊद होने का दावा, इन दो दावों से आमतौर पर नबूवत के दावे तक पहुंचते। देखिए एक बात मैं आपको बता दूं, नबूवत का सिलसिला खत्म हो गया यह बरहक है, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के नबी थे, अल्लाह के नबी हैं, और अल्लाह ने जिंदा उनको आसमान पे उठा लिया और वो जिंदा है, ये भी बरहक है, और कुर्बे कियामत हजरत ईसा अलैहिस्सलाम इस दुनिया में वापस भेजे जाएंगे, वो उतर कर आएंगे, ये भी बरहक है, इसमें कोई दो राय नहीं।
एक बात। दूसरी बात, मैंने कहा मेहदी की, मेहदी कौन है? कियामत की निशानियों में से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताई निशानी कि एक शख्स जो अल्लाह के नबी के घराने से हजरत फातिमा की औलाद से और हजरत अली की एक रिवायत के मुताबिक खास तौर पे हजरत हसन की औलाद से एक शख्स जो है आएगा जिसे अल्लाह तबारक व तआला वो मुसलमानों में रहेगा एक आम इंसान की तरह, लेकिन लोगों को पता नहीं चलेगा, लेकिन कुछ हालात ऐसे होंगे कि अल्लाह तबारक व तआला उसकी इस्लाह करेगा, एक दिन में अल्लाह ताला उसे इस काबिल बना देगा कि वो मुसलमानों का अमीर और खलीफा मुंतखब कर लिया जाएगा और वो शख्स मेहदी होगा और उन्हीं को हम इमाम मेहदी कहते हैं। उन्हीं को इमाम मेहदी कहते हैं इसलिए कि वो मुसलमानों की इमामत करेंगे, मुसलमानों की रहनुमाई और रहबरी करेंगे। तफसीलात में बाद में हसब जरूरत जिक्र करूंगा। बताना क्या है, अहले सुन्नत व जमात के पास मेहदी का जाहिर होना या मेहदी का आना और जाहिर होने की ताबीर आमतौर पर शिया हजरात इस्तेमाल करते हैं, इसलिए कि उनका अपना मेहदी जिसको मेहदी मानते हैं वो गायब है तो वो जाहिर हुआ मानते हैं, लेकिन अहले सुन्नत जब जाहिर होना कहते हैं या मेहदी का आना कहते हैं तो उससे मुराद उनका मेहदी बनकर लोगों के सामने जाहिर होना होता है और मेहदी का आना होता है। ये तो अपनी जगह पे मुस्तकिल अकीदे, मेहदी का दुनिया के सामने आना और मुसलमानों का अमीर और खलीफा बनते बना दिया जाना ये भी कयामत की निशानी है और हजरत ईसा अलैहि सलातो वस्सलाम का नबी बनाना, हजरत ईसा अलैहि सलातो का आसमान से उतर कर आना ये भी बरहक है, इसमें कोई दो राय नहीं। लेकिन भाइयों दो बातें बड़ी अहम यहां समझो, खत्मे नबूवत के मसले से हजरत ईसा के नुज़ूल का क्या रिश्ता है और वही मेहदी के आने का खत्मे नबूवत के मसले से क्या रिश्ता है। पहली बात ये समझो कि हजरत ईसा अल्लाह के नबी थे, नबी हैं, जिंदा उठा लिए गए, आसमान में बाहयात हैं, कुर्बे कयामत उतर कर आएंगे। सही मुस्लिम की रिवायत में हजरत नवास इब्ने समान रजी अल्लाह तआला से बड़ी तफसीली रिवायत आई है कि हजरत ईसा अलैहि सलाम कुर्बे कयामत उतर कर आएंगे, दो फरिश्तों के कांधों पर हाथ रखकर उतर कर आएंगे, आपके बाल कैसे होंगे, बालों से पानी के कतरे टपक रहे होंगे, सारी तफसीलात हजरत ईसा अलैहि सलाम की भेजी गई। मैं बात जो उनमें से लेना चाहता हूं सिर्फ एक बात आपके सामने लेना चाहता हूं, वो क्या वो बात यह है मेरे भाइयों, याद रखो हजरत ईसा आएंगे वो अपनी जगह पे नबी हैं, लेकिन जब दोबारा इस उम्मत में वापस लौट कर आएंगे तो फिर ना वो अपनी नबूवत की बात करेंगे ना अपनी शरीयत की बात करेंगे, वो इस नबी के एक उम्मती की हैसियत से या प्यारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत के पैरोकार की हैसियत से हजरत ईसा अलैहिस्सलाम अपनी बाकी जिंदगी इस दुनिया में गुजार कर दुनिया से जाएंगे। इसलिए मसला याद रखना, हजरत ईसा लौट कर आएंगे लेकिन उनका आना भी किसी नबी का आना नहीं शुमार होगा कि कोई नए नबी आ गए, अल्लाह के नबी खातमुन नबीयीन हैं। हजरत ईसा लौट कर आएंगे, अल्लाह के नबी की शरीयत पर अमल करेंगे, कोई नए नबी के तौर पर हजरत ईसा नहीं आएंगे। ये बात तो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाई, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कैफ बिकुम, भाई तुम्हारा क्या हाल होगा, वो दिन क्या होंगे जब तुम्हारे दरमियान इब्ने मरियम यानी हजरत ईसा अलैहि सलातो वसलाम उतर कर आएंगे, वो अम्मकुम मिनकुम, एक लफ्ज हदीस में आया वो अम्मकुम मिनकुम, तुम्हारे दरमियान तुम्हारी इमामत करेंगे, तुम्हारे दरमियान ही से तुम्हारी इमामत करेंगे। इब्ने अबी ज़ैद एक रावी कहते हैं मैंने इब्ने अबी ज़ैद से पूछा कि ये जो लफ्ज है अम्मकुम मिनकुम इसका माना क्या है, तो इब्ने अबी ज़ैद रावी हदीस ने हदीस की शरह करते हुए कहा अम्मकुम बिकिताब रब्बिकुम व सुन्नति नबीकुम, ये ईसा आएंगे तुम्हारी इमामत करेंगे लेकिन इमामत तुम्हारे रब की किताब से करेंगे, तुम्हारे नबी की सुन्नत के मुताबिक करेंगे। हजरत ईसा भी लौट कर आएंगे तो हजरत ईसा का आना कयामत की निशानी है, लेकिन उसकी वजह से शरीयत में कोई रद्दो बदल नहीं, कोई कमी पेशी नहीं, कुछ नहीं, और ना वो मसला फिर वही ईमान और कुफर का मसला होगा कि हजरत ईसा को कुछ लोग मानेंगे कुछ लोग इनकार करेंगे, जो मानेंगे वो उस वक्त के मुसलमान होंगे, जो मैं नहीं मानेंगे उस वक्त के काफिर होंगे। हजरत ईसा के साथ ऐसा कोई मसला नहीं, वो जब नबी बनकर आए थे तो ईमान और कुफर का मसला लगा हुआ था, जब आखिरी जमाने में उतर कर आएंगे ना सारी उम्मतों पर इत्तेफाक कर लेंगे। इसका मतलब यह हुआ
कि अगर ईसा अलैहिस्सलाम आएंगे तो वो मुतनाजा नहीं रहेंगे अल्लाह के बंदो, याद रखना ये बात। और जिस आदमी की शख्सियत मुतनाजा हो जाए ना, वो ईसा नहीं हो सकता। अहदीस अगर आप पढ़ेंगे साफ तौर पर हदीस में ये बात है, हजरत ईसा किस तरह वाज़े निशानियों के साथ उतर कर आएंगे, उन निशानियों के होते हुए कोई एक इंसान भी हजरत ईसा का मुखालिफ नहीं होगा, एक भी हजरत ईसा का मुखालिफ नहीं होगा। इसका मतलब ये हुआ जितने दावेदार हजरत ईसा बनने के खड़े हुए और उम्मत में से बाज लोगों ने उनके पीपेर में की अक्सरियत ने उनकी मुखालफत की, वो ईसा हो ही नहीं सकते, हो ही नहीं सकते। क्यों? हदीस में तो हजरत ईसा को जो मुतनाज़ा हो जाए वो ईसा नहीं हो सकता। और यही बात मेहंदी के सिलसिले में भी आहदीस में, अल्लाह तबारक व तआला जब पहले पहला मेहंदी को खड़ा करेगा ना, तो शुरू में इब्तिदा में ऐसे होगा कि लोग उनके खिलाफ एक लश्कर भी आएगा। मक्का में जब वो मेहंदी का ज़ुहूर कब होगा, कैसे होगा, मुझे नहीं पता। गुज़श्ता जुमा में शेख ने माशाल्लाह जो है इसी उनवान पे तकरीर की है, तफ़सील कितनी आपके सामने रखी मैं सुन नहीं सका, लेकिन मैं आपको बताऊं कि अहादीस में इसकी सराहत वाज़ेह तौर पर है कि इब्तिदा में वो गुमनाम आदमी होंगे, मेहंदी गुमनाम आदमी कोई नहीं जानता, खुद उनको भी अपने बारे में नहीं पता होगा। और वो मेहंदी अपने बारे में मैं मेहंदी हूं का दावा लेकर भी नहीं खड़े होंगे, मेहंदी कभी दावेदार बनकर नहीं खड़े होंगे। उम्मत के हालात कुछ ऐसे होंगे कि हालात के बिगड़ने के बाद फिर लोग उनको लाकर मुसलमानों का खलीफा बना लेंगे और उनको जो है फिर मेहंदी मान लिया जाएगा। इब्तिदा में एक लश्कर उनसे लड़ने के लिए आएगा, मक्का के करीब जब आएगा पूरे लश्कर को धसा दिया जाएगा, हलाक कर दिया जाएगा। इब्तिदा में मुश्किल होगी, उसके बाद बाकायदा एक ताकतवर हुक्मरान के तौर पर एक जबरदस्त हुकूमत को चलाने वाले इमाम मेहंदी होंगे। अहदीस में ये बात बयान की गई है, वहां भी ये बात याद रखना, वो मैं मेहंदी हूं का दावा लेकर खड़े नहीं होंगे और उनके दावे के बाद कुछ लोग उनको सच्चा मानने वाले, कुछ लोग झूठा मानने वाले, ऐसे नहीं खड़े होंगे। ऐसा मसला नहीं, लोगों ने मेहंदी के मसले को भी नबूवत के मसले की तरह दावे का और फिर ईमान और कुफर का मसला लोगों ने बना लिया है, वरना इस्लामी शरीयत में मेहंदी का मसला एक अलामत का है, एक निशानी का है, जिनके पास शुरू शुरू में जो इख्तिलाफ होगा उनके मेहंदी होने से लोग इख्तिलाफ नहीं करेंगे, उनको जो हुक्मरान बना दिया जाएगा उनकी हुकूमत के खिलाफ उनके खातिमे के लिए एक लश्कर आएगा और वो लश्कर भी हलाक कर दिया जाएगा। इसका मतलब ये हुआ जो कहे मैं मेहंदी हूं और मुतनाजा बन जाए वो मेहंदी हो ही नहीं सकता, याद रखना है, हमेशा याद रखना। जो कहे मैं मेहंदी हूं मुतनाजा हो जाए वो मेहंदी हो ही नहीं सकता, ये मसला आप याद रखना भाई। वक्त इजाजत नहीं देता कि मैं बहुत ज्यादा तफसीलात आपके सामने रखूं, लेकिन कुछ और बातें इसी मौजू से जुड़ी हुई आपके सामने मैं रखना चाहता हूं। भाइयों देखो, दो बातें तो मैंने कही, ईसा होने का दावा करे मुतनाजा हो जाए नबी नहीं हो सकता और ईसा नहीं हो सकता, मेहंदी होने का दावा करे और मुतनाजा हो जाए वो मेहंदी नहीं हो सकता। और वही ये भी जाबिता याद रखना, कोई आदमी एक साथ मैं ही मेहंदी मैं ही ईसा कहे वो भी सही नहीं हो सकता जिंदगी में कभी। क्यों? ये तो अलग शख्सियतें, ये तो अलग शख्सियतें। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम बाप के बगैर पैदा हुए, वो यहां जिंदगी गुजारते रहे, फिर अल्लाह ने जिंदा उनको उठा लिया, कयामत के करीब अल्लाह ताला उनको भेजेगा, दुनिया के अंदर वो आएंगे, ये हजरत ईसा है। इनके मुकाबले में मेहंदी का मसला क्या है? मेहंदी नबी नहीं थे और नबी नहीं है, मां और बाप से पैदा हुए अल्लाह के नबी के खानदान फातिमा ने आले बैत से, हजरत फातिमा रज़ियल्लाहु अन्हा के घराने से, और एक रिवायत के मुताबिक हजरत हसन के घराने से, उनके सिलसिले नस्ल से पैदा होंगे, वो ईसा इब्ने मरियम होंगे, ये मोहम्मद इब्ने अब्दुल्ला होंगे। और इतना ही नहीं, आदि से मालूम यह होता है कि पहले मेहंदी होंगे, पहले मेहंदी होंगे और मेहंदी की इमामत में लोग नमाज पढ़ रहे होंगे, उस वक्त हजरत ईसा उतर कर आएंगे और फिर दोनों के दोनों आपस में एक तरह से तालमेल कायम रखकर फिर दज्जाल का खातिमा करेंगे। मुझे याद पड़ता है सऊदी अरब के एक बड़े आलिम दीन है शेख तुवेजरी रहमतुल्लाह अलैह, शेख तुवेजरी ने बड़ी पते की बात लिखी, कहा जो मेहंदी होने का दावा करे उसके जमाने में ईसा ना निकले वो झूठा है, और जो ईसा होने का दावा करे उससे पहले दज्जाल दुनिया में ना आए वो झूठा है। अल्लाह ने अहदीस में सारी बातें रखी है, अल्लाह के नबी सारी बातें एक दूसरे से जोड़कर बयान की, बीच में से कुछ उछल लो, इधर से एक
उधर से एक पाप ले लो और कहो ये मैदी है ये फलाह, नहीं हो सकते, ये मैदी नहीं हो सकते। ये मसला याद रखना अल्लाह के बंदो। मैं ये कह रहा था हजरत ईसा की शख्सियत अलग है, हजरत मेहदी की शख्सियत अलग है, वो एक नबी थे, ये आम उम्मती होंगे और जब दुनिया में आएंगे फिर दोनों के दोनों उम्मती बनकर काम करेंगे। और ये भी हदीस में है कि बैर वह दोनों इकट्ठा भी होगी, बैर वह दोनों इकट्ठा भी होगी, हदीस में साफ। अब अगर कोई आदमी, चूंकि आपको पता है, एक बात बताऊं मैं आपको, आप ये बात याद रखो, अल्लाह ताला ने इस दीन की हिफाजत के बड़े इंतजाम किए हैं, उनमें से एक इंतजाम ये भी किया है जो खुद मेहंदी होने का दावा लेकर खड़ा होगा, खुद उसे नहीं पता होता कि मेहंदी के बारे में कुरान और सुन्नत में कितनी बातें आई, ये अल्लाह का इंतजाम है। अल्लाह के जो ईसा होने का दावेदार बनकर खड़ा होता है, खुद उसे पता नहीं रहता वाकईतन कितनी बातें कही गई है, और ये अल्लाह की तरफ से इंतजाम है। ये दीन अल्लाह ने कहा कि लन तदिल्लु मा की तवस्सुकुम बिह, किताब और सुन्नत को मजबूती से पकड़े रहोगे तो गुमराह नहीं होगे, ये उसकी जमानत में ही याद रखना, जमानत से याद रखना। ईसा और मेहदी दोनों एक हो ही सकते, और जो आदमी कहे मैं ही मेहदी मैं ही ईसा, समझ लेना बात खत्म है। और ये दावा क्यों करते हैं आपको मालूम है, उसके पीछे वजह है एक हदीस सुनन इब्ने माजा और मुस्तदरक हाकिम में एक रिवायत है, ला महदी इल्ला ईसा, मेहदी कोई नहीं सिवाय ईसा की, ला महदी इल्ला ईसा। सुभान अल्लाह, बस औकात अल्लाह ताला ज़ईफ हदीसों से भी लोगों के बातिल अकायद को बातिल कर देता है। देखो कैसा इंतजाम है अल्लाह ताला का, ला महदी इल्ला ईसा, महदी कोई नहीं मगर ईसा ही महदी है। यह हदीस बड़ी मशहूर है और इसी वजह से जो भी महदी बन के खड़ा होता है महदवियत के दिनों के बाद हफ्ता दो हफ्ते बाद ईसा भी होकर दावा कर देता। गुलाम अहमद कादियानी ने यही किया, इसने भी यही किया, शकील बिन हनीफ ने भी यही किया, दूसरों ने तीसरों सबने यही किया हुआ है। वजह क्या है, उनके पास इल्म नहीं है। आपके इल्म के लिए बताऊं, यह रिवायत ज़ईफ है, ये रिवायत ज़ईफ है। हजरत ईसा और मेहदी दो अलग शख्सियतें, एक तो सनद के एतबार से ज़ईफ है और माने के एतबार से, अभी मैंने बताई ना कितनी बातें हदीसों में हजरत ईसा की शख्सियत के बारे में बिल्कुल अलग आई है, मेहदी के बारे में अलग है। इस वजह से ये रिवायत सही है ही नहीं। जब रिवायत सही है ही नहीं तो फिर ऐसी ज़ईफ रिवायत पे भरोसा करके दावा करने वाला, पता चलता है कि बुनियादें मजबूत नहीं, इल्म भी मजबूत नहीं, और दावे के लिए जो असबाब तलाश किए ना, डूबने को तिनके का सहारा है, ये तिनका भी सहारा देने वाला नहीं डूबने वाला बन गया अल्लाह के बाद। भाइयों देखो, मैं आपके सामने कुछ बातें रखना चाहता हूं जिन बातों से बात को भी मैं मुख्तसर करके समेट लूं। भाइयों देखो, सबसे पहली एक बात मैं आपके सामने ये जिक्र करना चाहूं, बात हजरत ईसा तक बाद में आती, सारी बातें मेहदी से शुरू होगी। अगर आप ये बात जानना चाहते हैं मेहदी के बारे में, तो सबसे पहले आपका काम क्या होना चाहिए मालूम, आप मेहदी के बारे में जितनी अहादीस आई है सारी हदीसों को इकट्ठा करें, सारी हदीसों को इकट्ठा करें, इनमें से जो मौजू है ज़ईफ है जो काबिल एतमाद है उनको हटा दें, और जो सही हदीसें साबित शुदा हदीसें हैं इन हदीसों को लेकर सबसे पहले मेहदी की अलामात, मेहदी की सिफात, मेहदी की खुसूसियात अल्लाह के नबी ने क्या बयान की है, इनको सबसे पहले आप मुतय्यन कर लें। ये अलामात का जो मसला है ना, बड़ा दिलचस्प मसला है, आज आप इसको समझेंगे। ये एक फितना नहीं, शकील बिन हनीफ का अकेला नहीं, ऐसे दसियों फितने भी खड़े होंगे अल्लाह के फ़ज़्ल व करम से, आपको ये जमानत होगी। अलामतें अल्लाह के नबी ने बताई मेहदी की, क्या बताएं, अल्लाह के नबी ने यह बात बयान फरमाई कि वो हजरत फातिमा की औलाद से हो, अल्लाह के नबी ने यह बात बयान फरमाई कि वो कियामत के करीब आए, अल्लाह के नबी ने कहा उनका नाम मेरे नाम से मुआफकत करेगा, एक और रिवायत में उनके वालिद का नाम मेरे बाप के नाम से मुआफकत करेगा, एक तीसरी रिवायत में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया कि चौड़ी में पेशानी यानी बाल उनके आगे से कम होंगे, पेशानी कुशादा होगी, नाक बिल्कुल सदवा यानी सीधी नाक होगी, और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह भी बयान फरमाया कि जमीन में आके वो हुक्मरान बनेगी, जमीन में आकर हुक्मरान बनेगी, और अल्लाह के नबी ने यह भी बयान फरमाया कि जमीन में वो जब आएंगे उनके आने से पहले फितना और फसाद होगा, लेकिन आने के बाद वो बिल्कुल अपनो अमान कायम कर देंगे। और ये मुद्दत कितनी होगी, एक रिवायत से मालूम होता है 7 साल, दूसरी रिवायत से मालूम होता है 8 साल, लगभग 7 या 8 साल वो जमीन में रहेंगे, और ये 7 और 8 साल जो है वो बिल्कुल यूं समझिए कि पूरी दुनिया के अंदर जुल्म
करना इंसाफ, खौफ के बजाय दहशत के बजाय अमन सुकून, और लोगों की जिंदगी के अंदर इत्मीनान का बोल बाला करके इस दुनिया से वो जाएंगे। अल्लाह के नबी ने ये सारी निशानियां बयान फरमाई। आपका ये तरीका याद रखो अल्लाह के बंदो, जब कभी कोई दावेदार बनकर खड़ा होना तो एक बात याद रखना, सच्चे मेहदी के अलावा किसी ने ये सारी निशानियां कभी पूरी नहीं होगी। याद रखना ये बात, जो सच्चे मेहदी है वाकई मेहदी है ना, उनके अलावा किसी के अंदर ये सारी निशानियां पूरी नहीं होगी। हाँ हो सकता है लोगों को धोखा देने के लिए कोई एक निशानी कोई एक चीज का हवाला दे। कैसे? जैसे आपको मालूम है यहां एक फिरका है हिंदुस्तान के अंदर, फिरका महदविया कहना, महदवी फिरका आप जानते, उसके जो फाउंडर थे ना उनका नाम मोहम्मद। अल्लाह के नबी ने कहा मेहदी का नाम मेरे नाम से मुआफ़त करेगा। अब यहां देखिए बज़ाहिर एक अलामत मिल गई कि वो भी मोहम्मद ये भी मोहम्मद, लेकिन क्या बकिया निशानियां पूरी हुई? नहीं हुई। खुद उनके वालिद का नाम अब्दुल्ला नहीं था, अल्लाह के नबी के वालिद का नाम अब्दुल्ला था, लेकिन महदवी फिरके के जो मोहम्मद जोन पूरी है उनके वालिद का नाम अब्दुल्ला नहीं था। वही बात साफ हो गई कि वे मोहम्मद होंगे लेकिन इब्ने अब्दुल्ला नहीं, तो बात खत्म नहीं हो सकते। मोहम्मद इब्ने अब्दुल्ला हो गए लेकिन हजरत फातिमा के औलाद से नहीं, मसला खत्म हो गया। भाइयों याद रखो, अगर अल्लाह के नबी ने मान ले 10 निशानियां बयान की है, 9 निशानियां पूरी हो जाती, कोई एक निशानी भी कम हो जाती वो मेहदी नहीं हो सकती। ये समझ कर चले मसला। आपको यहां ये बात बताना चाहता हूं कि आमतौर पर महदवियत के जो दावेदार खड़े होते हैं ना, महदवियत के जो दावेदार खड़े होते हैं वो लोग दो काम करते हैं। एक तो ये करते हैं कि कुछ निशानियां दिखाकर अपने आप को मेहदी साबित करने की कोशिश करते हैं, जबकि बाकी निशानियां अदालत नहीं पाई जाती। एक तो ये मसला है, और दूसरा उससे आगे का मसला है, ये बड़ा खतरनाक मसला है। भाइयों ये बात आप समझते हैं, अल्लाह के नबी ने अलामतें बताई, अलामतें बताने का मतलब ही ये होगा कि ये चीजें ऐसी ही होंगी, ऐसी ही होगी, इसीलिए अल्लाह के नबी ने अलामतें बताई। लेकिन आपको पता है इन महदवियत के दावेदारों ने क्या किया? इन महदवियत के दावेदारों ने हर निशानी की तावील कर ली। याद रखना, निशानी जैसी की वैसी जाहिर होगी, निशानी जैसी की वैसी जाहिर होगी, उसका कोई और मतलब कोई निकाल रहा है, समझ लेना कि यह महदवियत का झूठा दावेदार, यह मेहदी नहीं हो सकता जो उसकी तावील कर ले। मिसाल के तौर पर अभी मैंने कहा मेहदी की मौजूदगी में, मेहदी के जमाने में दज्जाल जाहिर होगा, और दज्जाल कौन है? अहदीस में उसकी सिफात आई, अब लोग दज्जाल की तावील करते हैं। शकील बिन हनीफ के पैरोकारों को पूछो, वो दावा करते हैं कि जो नहीं दज्जाल आज के जमाने का फुला है फुला है, तावील जो अलामतें जो अलामत निशानियों की तावील करे ना वो मेहदी नहीं होगा, वो मेहदी नहीं होगा। और इस सिलसिले में बड़ा दिलचस्प वाकया मैं आपको बताना चाहता हूं, याद रखना, बड़ा दिलचस्प वाकया है। शेख इस्लाम इब्न तैमिया रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी किताब अल फुरकान बैन औलिया रहमान व औलिया शैतान में वाकया नकल किया है कि शैतान जो है बहुत सारे नेक लोगों के पास जाकर उनको धोखा देता है कि तुम मेहदी हो। वो जब खूब इबादत गुजार बन जाते हैं, नेक और साले बन जाते हैं, शैतान गुमराह करने के लिए जाकर उनके दिमाग दिलों में बांट डालता है तुम मेहदी हो, खुद उनके दिल में। और इब्ने तैमिया ने लिखा है मैं अपने जमाने में ऐसे कई लोगों को जानता हूं जिनको शैतान ये वसवसे उनके दिल में डालता है। और फिर उन्होंने एक वाकया नकल किया, शेख उस्मान ने तैमिया ने कहा शैतान ऐसे ही एक साहब के पास आया, बड़े इबादत गुजार आदमी, नेक आदमी, कोई गलत आदमी नहीं, लेकिन शैतान गुमराह करना चाहता है। तो उसने क्या किया? उसने आकर सबसे पहले एक मसला ये किया, कहा तुम मेहदी हो, तुम मेहदी हो। वो बेचारे परेशान, बार बार वही ख्याल उनके दिल में आ रहा है कि मैं मेहदी हूं, मैं मेहदी हूं, शैतान वो बात डाल रहा है। तो उन्होंने शैतान से गोया या तो बात की या हम कलामी, उन्होंने कहा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो कहा था कि उनका नाम मोहम्मद बिन अब्दुल्ला, यानी उनका नाम मोहम्मद के नाम से मुआफ़त करेगा, मेहदी का नाम मेरे नाम से, और मेहदी के बाप का नाम उनके बाप के नाम से, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद के नाम से मुआफ़त करेगा, ये अल्लाह के नबी ने कहा था। तो शैतान ने क्या किया मालूम? कहा आपका नाम क्या है? आपका नाम अहमद है। और अल्लाह के नबी का एक नाम मोहम्मद था, एक नाम अहमद है। कहा दूसरा आपके वालिद का नाम इब्राहिम है, अल्लाह के नबी के जद्दे अमजद का नाम इब्राहिम, हजरत इब्राहिम के बेटे हजरत इस्माइल की नस्ल से तो कुरैश थे ना, अल्लाह के नबी कुरैश थे, कुरैश बनी इस्माइल है और इस्माइल हजरत इब्राहिम के बेटे हैं।
तो कहा देखो तुम महदी हो, तुम्हारा नाम अल्लाह के नबी मोहम्मद के नाम से मुआफ़त कर रहा है, और तुम्हारे वालिद का नाम यानी इब्राहिम का नाम, तुम्हारे वालिद का नाम अल्लाह के नबी के वालिद का यानी हजरत इब्राहिम के नाम से मुआफ़त कर रहा है। शेख इस्लाम इब्न तैमिया ने लिखा है उस शैतान ने उनको ऐसे ही धोखा देकर यकीन दिला दिया कि हाँ तुम महदी हो। सुभान आज यही सब तो धोखे लोग देते हैं। शकील बिन हनीफ को अगर जाकर पूछे कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये जो हदीसें हैं कि नाम उसकी मुआफ़त करता है तो उसकी तावील उसके पास आपको मालूम है क्या है? ऐसी तावील है कि नहीं उससे मुराद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फुला थी जो उनके अंदर इस तरह ये अलामत नजर आती, उस तरह अलामत नजर आती। मेरे भाइयों मैं कहना क्या चाहता हूं, याद रखना ये दो बातें, अलामत जितनी आई है ना सारी अलामतों के सिलसिले में दो बुनियादी याद रखनी पड़ेगी आपको। पहली बुनियाद, पूरी की पूरी अलामत सिर्फ सच्चे महदी के अंदर ही आएगी, किसी झूठे दावेदार के अंदर नहीं आएगी। एक भी अलामत अगर कर रही तो महदी नहीं है। और दूसरी बात, अलामतें जैसी हदीस में आई वैसी ही होगी, उनकी तावील अगर करता है उसका एक्सप्लेनेशन कुछ और देता है समझ जाना कि झूठा महदी है, समझ जाना कि झूठा महदी है। यह हम और आपको मालूम होता है भाइयों। एक तो पहली बात जो मुझे आपके सामने जिक्र करनी थी वो अलामात के सिलसिले में थी, और ये बात अगर आप समझ गए तो मैं फिर दूसरी बात आपके सामने जिक्र करना चाहता हूं, वो क्या है मेरे भाइयों। देखो महदवियत के दावेदार है ना, पता नहीं आपको कितने हैं, आपके अंदाजे के मुताबिक तारीख इस्लाम में कितने हुए होंगे, 10-20 लोग, कितने समझते हैं आप महदवियत के दावेदार? आप ताज्जुब ना करें अगर मैं आपको बताऊं 1000 से ज्यादा लोग हैं जो महदी होने के दावेदार, महदी होने के दावेदार। अगर आप पिछले 20 साल में देख लें सऊदी अरब में, अगर आपको पता नहीं, जो लोग सऊदी अरब में मक्का में रहे खासतौर पर उनको पता होगी ये बात, हर चंद दिन में सऊदी अरब की जो मक्का की जो पुलिस, हरम की जो पुलिस है ना, एक दो पागलों को पकड़ कर ले जाती है जो काबतुल्लाह के पास खड़े होकर कहते हैं अदल महदी में ही महदी हो ऐलान कर। यह है, आप इसे इस पे बदले हैं ऐसा लोग, इतने महदवियत के दावेदार। और इस वक्त अगर आप देखेंगे ना माजी करीब के 50 साल 100 साल के अंदर अगर आप देख लें बिना मुबालगा 10-20 महदवियत के दावेदार इस मुल्क के अंदर या इस दुनिया के अंदर पाए जाते। अब आप बताओ, आप एक बात मैं आपको बताऊं, ये एक महदी शकील बिन हनीफ, वो एक महदी महदी जौनपुरी मोहम्मद जौनपुरी, यमन के अंदर एक है, यमन के अंदर एक बदवियत का दावेदार है, और अभी दाइश का जो मसला उठा था ना, दाइश का जो अबू बकर बगदादी था, कुछ लोग उसके बारे में दावा करने लगे ये महदी है या महदी आने वाला है उनके साथ, इमाम महदी निकलकर उनके साथ लड़ने वाले हैं। और इनके साथ साथ अगर आप ऐसे देखें, मैं बताऊं आपको पिछले इसमें 20 तकरीबन ऐसे लोग हैं जो महदवियत के दावेदार। हम सीधे सीधे एक ही बात कह रहे भाई, तुम लोग आपस में मिलकर तय कर लो, जब एक महदी खड़ा होगा तब हम देखेंगे वो महदी हो सकता है कि नहीं, पहले तुम आपस में तय कर लो ना भाई, इतने सारे खड़े हो आपस में तुम पहले तय कर लो, तुम्हारे बाद हम देखेंगे कि जो बचेगा वो महदी होगा कि नहीं होगा। आपको बताओ कि मेरी बात नहीं है, सुफयान सौरी रहमतुल्लाह अलैह की बात, सुफयान सौरी रहमतुल्लाह अलैह सन 161 हिजरी में इनकी वफात हुई, सुफयान सौरी रहमतुल्लाह अलैह ने एक बात कही है, वो कहते हैं कि देखो जब तुम ये देखो तो महदी अगर तुम्हारे घर के पास से भी गुजरे ना, घर में आराम से बैठे रहो, परेशान होने की जरूरत नहीं, जब सारे लोग उन पर मुत्तफिक हो जाए तब जाकर तुम उनको इमाम महदी मानो। जो बात मैंने कही ना, तुम लोग आपस में लड़ लो, देख लो कौन महदी है। अब ये भी कहता है महदी, वो भी हाँ कहता नहीं, वो झूठे इसलिए कि उनके अंदर ये निशानी नहीं, वो कहता तुम्हारे अंदर ये निशानी नहीं, तुम आपस में जितने दावेदार हो महदवियत के तुम आपस में मसला हल कर लो और तुम्हारे बाद हम बात करेंगे। शकील बिन हनीफ का मसला तो भाइयों ताज्जुब होता है कि शैतान, अल्लाह हिफाजत फरमाए शैतान कैसे लोगों के दिलो ईमान के साथ खिलवाड़ करता है। हदीस की कोई निशानी तो उसके अंदर पूरी हो, नाम शकील है अल्लाह के नबी ने कहा मोहम्मद हो, अब्दुल्ला उनके वालिद का नाम है, इनके वालिद का नाम हनीफ, अल्लाह के नबी ने कहा दावा जब बोल रही है जब वो दावेदार बनकर नहीं खड़ा होगा, ये दावेदार बनकर खड़ा हुआ, अल्लाह के नबी हदीस से मालूम होता है वो दावेदार बनकर नहीं खड़े होंगे, ये दावेदार बनकर खड़ा हुआ है। अल्लाह के नबी ने कहा वो जमीन के बादशाह हुक्मरान बनेंगे, और उसकी ये सूरत हाल है कि उसके अपने पैरोकार में मिलना चाहे आसानी से मिल नहीं सकते, देख नहीं सकते। अल्लाह के नबी ने कहा
سات سال میں پوری زمین میں خوشحالی عام ہوگی. اگر حضرت عیسیٰ والی کا حدیث جوڑ لیں تو اور زیادہ مسئلہ خوشحالی خوب عام ہوگی. اور آپ کو معلوم ہے وہ جس علاقے میں رہتا ہے ہندوستان کے قحط زدہ علاقوں میں سے انتہائی قحط زدہ علاقوں میں رہتا ہے, جس علاقے میں رہتا ہے وہاں خوشحالی نہیں لا سکا, دنیا میں کیا خوشحالی لائے گا اللہ کا بندہ. آپ دیکھو زمین میں ہے, اب تو انصاف عام ہو جائے گا. سات سال کی مدت کے اندر دعویٰ کر کے کتنے سال گزر گئے, اپنے مہدی ہونے کا دعویٰ کر کے کتنے سال ہو گئے. کسی مظلوم کی حمایت کی ہو, کسی انصاف کو قائم کیا, کوئی بتا دے. اور اللہ کے نبی کا خاندان کا اس کا خاندان کہاں, حضرت فاطمہ حضرت حسن کی اولاد ہونے کا مسئلہ کا اس کا کہاں. اللہ کے بندو یاد رکھو سارے کے سارے اصل میں لوگوں کی جہالت لا علمی کمزوری کم علمی کا فائدہ اٹھاتے ہیں. اور آپ یہ بات کہہ کر میں اپنی بات سمیٹنا چاہوں گا, ختم کرنا چاہوں گا, اور یہ بات بڑی اہم ہے بھائیو. یہ میرا اپنا جو ہے مطالعہ ہے, میرا اپنا مشاہدہ ہے, اور ہم نے یہ دیکھا ہے جتنے مہدویت کے دعوے دار ہوتے ہیں نا, یا تو خود ان کو یا پھر ان کے پیروکاروں کو اکثر گمراہی میں مبتلا ہونے کا سبب کیا ہوتا ہے پتا ہے آپ کو؟ خواب وہ لوگ دیکھتے ہیں, خوابوں کے ذریعے ان کے سامنے گمراہی کا دروازہ کھولتا ہے. بھائیو یہ مسئلہ بڑا اہم ہے, اسے یاد رکھیں. اور بعید نہیں جب آپ جو ہے شکیل بن حنیف کے پیروکاروں سے ملیں تو وہ کہیں خواب میں مجھے بتایا گیا, اللہ نے مجھے خواب میں بتایا, ان کی شکل دکھائی, ان کا دیدار کروایا, یا خواب میں مجھے آواز سنائی دی. شیخ الاسلام نے تیمیہ نے لکھا ہے کچھ ایسے لوگ تھے ان کے زمانے میں, ایسے بھی لوگ تھے جن کو جب بھی وہ تنہا ہوتے آوازیں سنائی دیتی, تم مہدی ہو تیار ہو جاؤ, تم مہدی ہو تیار ہو جاؤ. شیطان کو آوازیں سناتا تھا اور ان کو یہ ہوتا جیسے اللہ کی طرف سے آواز آ رہی ہے. خوابوں کا معاملہ بڑا خطرناک ہے, یاد رکھنا میرے بھائیوں. اور یہ مہدویت کی عیسائیت کے جو دعوے دار ہیں نا, بس اوقات ہو سکتا ہے وہ دعویٰ کرنے والے خود شیطان کے فتنے میں مبتلا ہو سکتا ہے. اور اللہ کرے اگر ایسا کچھ ہے تو ان کی تک یہ آواز پہنچے. اگر تمہیں ایسے کچھ ہوا, تنہائی میں تمہیں کچھ آوازیں سنا دی گئی, خواب میں کچھ دکھا دیا گیا جس کی وجہ سے خود تم اپنے بارے میں دھوکے کا شکار ہو, تو یہ سمجھ لینا تم سے پہلے دسیوں کے ساتھ ایسا دھوکا ہو چکا ہے. میں آپ کو بتاؤں سعودی عرب کے اندر آپ جانتے ہیں 1400 ہجری محرم کی پہلی تاریخ کو جو واقعہ پیش آیا تھا, حرم کے اندر اسلحہ لے کر ایک گروہ داخل ہوا تھا, وہ بھی مہدویت کا دعوے دار تھا. اس کے اپنے لوگ وہ جو تھا اپنے ساتھی کے بارے میں مہدی ہونے کے دعوے دار تھے. اور محققین نے لکھا ہے کہ وہ دعویٰ کس بنیاد پر اس نے کیا اپنے ساتھی کے بارے میں کہ یہ مہدی ہے, تو اسے خواب میں بتایا گیا کہ وہ فلاں مہدی ہے, خواب پہ بھروسہ کر کے اس نے ایک فیصلہ. بھائیو یاد رکھو خوابوں کے ذریعے شریعت کے یہ فیصلے حل نہیں ہوا کرتے. اسی لیے جو دعوے دار ہیں وہ خود اگر خواب دیکھ رہے ہو تب بھی, یا ان کے پیروکار متبعین مقلدین ان کے اگر خواب دیکھ رہے ہو تب بھی, یہ مسئلہ یاد رکھنا خوابوں کے ذریعے دیکھ کر بھی کوئی مہدی ثابت نہیں ہو سکتا. مہدی کے لیے اللہ کے نبی نے جو کرائیٹیریا طے کر دیا وہ طے ہے, وہ خود بخود ہو جائے گا, تمہیں ہمیں اس کے لیے دعوت دینے کی ضرورت نہیں. یاد رکھنا خاص طور پر نہ حضرت عیسیٰ مبلغ بن کر کھڑے ہوں گے نہ مہدی مبلغ بن کر کھڑے ہوں گے, اللہ تعالیٰ قدرتی اسباب کے ذریعے خود بخود ان کو اس مقام پہ پہنچا دے گا. یہ کوئی جنگ نہیں ہوگی جیسے ہر نبی کھڑا ہوتا تھا ویسے عیسائیت کا عیسیٰ ہونے کا دعوے دار بن کر کھڑا ہو, مہدی ہونے کا دعوے دار بن کر کھڑا ہو, ایسا کوئی معاملہ نہیں ہے. اس مسئلے کو یاد رکھنا میرے بھائی. حاضرین گرامی بات ذرا لمبی ہوگی, جو پیغام اصل میں آپ کو دینا چاہتا تھا وہ کیا, وہ پیغام یہ ہے میرے بھائیوں کہ اس قسم کے فتنے آتے جاتے رہیں, لیکن ہمارا اور آپ کا طریقہ کیا ہونا چاہیے؟ لن تضلوا ما ان تمسكتم بهما, جب کبھی کوئی مسئلہ آئے نا دین سے جڑا ہوا, سب چیزیں چھوڑ کر سب سے پہلے معتبر مستند علماء کے سامنے بیٹھ کر پڑھ لو کہ بھائی قرآن و سنت میں اس کے بارے میں کیا بتایا گیا ہے. اللہ نے ضمانت اس میں رکھی, اللہ نے ضمانت اس میں رکھی. یاد رکھو میرے بھائیو چاہے حضرت عیسیٰ کا آنا ہو چاہے مہدی کا ظہور ہو, امت کے علماء سب سے پہلے ان پر اتفاق کریں گے, امت کے علماء سب سے پہلے ان پر اتفاق کریں گے. اس لیے کہ متنازع شخصیت تو ہے نہیں, وہ جو علامتیں ہیں علماء کو پتا رہتی ہیں, اور جب علامتیں ان کے اندر نظر آ جائیں گی تو مان لیے جائے گی. اس لیے یہ جو عوام ہیں بھولے بھالے لوگ ہیں, ایسے لوگوں کے جنگل میں پھنسنے کے بجائے کوشش کرو اپنے دین کو پہچانو. تمہیں دھوکا دیا گیا ہے, تمہیں منپولیٹ کیا گیا ہے, یا
यानी तुम्हारे दिमागों के साथ खिलवाड़ किया गया है। कभी किसी आयत का कुछ मतलब समझा दिया गया, कभी किसी नहाती का कुछ मतलब समझा दिया गया, कभी कुछ बता दिया गया। मुझे याद पड़ता है शकील बिन हनीफी के एक पैरोकार का, अखबारात में भी जो खबरें छपी थी आप अगर देखो, बेंगलोर के अंदर एक इलाका है कृष्णराजपुरम कहलाता है, वहां के करीब एक नौजवान ऐसा ही, कैसे नौजवान जो खूब गुनहगाराना जिंदगी गुजारते थे, गुनाहों में लत पत्ते पड़ा, फिर एक मरतबा उनको ख्याल हुआ मैं दीनदार बनूंगा, इनके हत्थे चढ़ गए, ऐसे लोगों को वो सबसे पहले अपना दाई और मुबल्लिग बना लेते। उस नौजवान से जब मैंने बात की, मैंने सिर्फ कहा चलो मुझे बताओ तुमको ने क्या देखा उसके पास जिसकी वजह से इतने दीवाने, मैं समझू तो बस कम आखिर क्या देख लिया जिसकी वजह से। वो ऐसे बात कर रहा है जैसे लगता है कि दुनिया में मेहदी के मौजू पे जितनी हदीसें जितनी अलामतें आई उसमें इतनी रिसर्च उसने की है जिसके अलावा किसी और ने की नहीं। अल्लाह के बंदो याद रखो, मैं साथी तजर्बे की बुनियाद पे आपको बता रहा हूं, ये मसला ये है कि ऐसे नौजवानों को कुछ मखसूस बातें रिपीट कर करके ऐसे सुना दी जाती है, वो एक तरह से रट्टा मार के निकलते हैं वहां से और वही बातें दोहराते हैं दोहराते दोहराते हैं, और भोले भाले जो मुसलमान होते हैं वो मबहूत हो जाते हैं, वो घबरा जाते हैं, उनको लगता है कि दीन और ईमान का कोई मसला है, अगर नहीं मानेंगे तो काफिर हो जाएंगे, नहीं मानेंगे तो मुर्तद हो जाए। नहीं अल्लाह के बंदो, नबी के बाद कोई नबूवत नहीं, कोई काफिर मुसलमान होने का मसला नहीं, ना हजरत ईसा के मसले में, ना हजरत मेहदी के बारे में, ये कुफ्र ईमान का मसला नहीं, इसलिए कि वो दावेदार बनकर खड़े ही नहीं होंगे। इसलिए कभी इस किस्म के धोखे में आने वाली गलती मत करो अल्लाह के बंदो। हाज़िरे गिरामी, बात में समेटते हुए जो पैगाम देना चाहता हूं ये कि कुरान अहादीस आपकी मेरी रहनुमाई और रहबरी के लिए बड़ी वाज़ह तालीमात अपने अंदर रखते हैं। शर्त यह है कि भटकने से पहले कुरान और सुन्नत के दामन में जगह लेने पाने की कोशिश करो, पढ़ो सुनो समझो। देखो ये ईमान और अकीदा आज किसी जो है हिंदुस्तान के किसी सूबे के लिए या किसी खास मुकाम के लिए नहीं, ये सारी इंसानियत के अल्लाह ताला ने अकीदा और ईमान दिया हुआ है। किताब और सुन्नत की तालीमा और सलफ सालिहीन के अक़वाल की रोशनी में अगर मसला आप पढ़ेंगे समझेंगे, हर गुमराही आपके सामने अल्लाह के फ़ज़्ल व करम से खुल कर आएगी। और उसी के मुताबिक मैंने ये कहा कि ये जो मुद्दईया ने नबूवत होते ये भी झूठे हैं, और जो हजरत ईसा और मेहदी होने के दावेदार हैं ये भी झूठे हैं। ऐसे दावेदार सैकड़ों पहले आए। अब आज भी मैंने कहा तस्वीर साहब के अतराफ और अपना मौजूद हैं, तस्वीर साहब के अतराफ और अपना मौजूद हैं आज भी मुल्क के अंदर मुल्क से बाहर, और अल्लाह ना करे आइंदा भी रहेगी, ये लोगों की फितने और आजमाइश का जरिया बनेंगे। लेकिन ईमान वाला जो होगा इनके फितने से बचेगा, अपने ईमान को बचाएगा, अपनी अगली नस्लों को बचाएगा, और किताब और सुन्नत की तालीमात की रोशनी में अपने आप को सुधारने संवारने की कोशिश करेगा। मैं अपनी गुफ्तगू को खत्म करते हुए अल्लाह ताला से दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला मुझे आप सभी हजरात को खवातीन को इन बुनियादी बातों को याद रखकर हर किस्म के फितने से बचने की अल्लाह ताला हम सबको तौफीक अता फरमाए। अल्लाह तबारक व तआला जो बहक गए हैं उनको समझ अता फरमाए, और जो लोग किसी वजह से शक व शुबे में मुब्तला है अल्लाह ताला उनके दिलों से शुकूक व शुबहात का खातिमा फरमाए। अल्लाह ताला सही ईमान सही अकीदा किताब व सुन्नत की तालीमात पे मद्दे दर तक कायम रखे। अल्लाह ताला हमारी आपकी और हमारी अगली नस्लों की दीन और ईमान की हिफाजत फरमाए। जब तक दुनिया में रखे ईमान और इस्लाम पर कायम रखे, और जब अपने पास बुलाए तो ईमान की हालत में बुलाए। आमीन।